सुन राजन, आज का प्रश्न न भूत का है न प्रेत का। आज का प्रश्न है इतिहास की उस चीख का जो मरकर भी चुप नहीं हुई। बहुत समय पहले की बात है राजन, ध्यान से सुनना। दक्कन की धरती पर लकड़ी और पत्थरों से नहीं, सत्ता और षड्यंत्र से एक विशाल वाड़ा खड़ा था। नाम है उसका शनिवार वाड़ा। दिन में वहां पगड़ियों की शान थी, दरबार की गूंज थी, और रात में सन्नाटा भी डर कर धीमे सांस लेता था। कहते हैं राजन, उस वाड़ा की दीवारों ने केवल इतिहास नहीं देखा, उन्होंने विश्वास को मरते देखा। तलवारें म्यान में छिपी रहीं, पर इरादे नंगे घूमते रहे। उसी रात एक नवयुवक पेशवा, जिसकी उम्र से बड़ी उसकी गद्दी थी, अंधेरी गलियारों में भागता रहा, दीवारों से टकराता रहा और चीख उठा, काका मला वाचवा। पर राजन, उस पुकार के उत्तर में न कोई देव आया न कोई अपना। सत्ता के महल में सबसे पहले अपनापन ही मरता है। कहते हैं आज भी जब रात शनिवार वाड़ा पर उतरती है, जब हवा टूटी खिड़कियों से टकराती है, तब वही पुकार सिसकियों में बदलकर दीवारों में भटकने लगती है, काका मला वाचवा। अब बता राजन, वह कौन है जो रोता है? कोई आत्मा या कोई भूत जो अब भी न्याय मांग रहा है? यदि वह भूत था तो वह केवल उसी वाड़ा में क्यों कैद है? और यदि वह मनुष्य था तो उसकी आवाज आज तक कैसे जीवित है? उत्तर दे राजन। यदि तू मौन रहा तो ये बेताल तेरे प्रश्नों से ही तेरा अंत लिख देगा। सुन बेताल, वो भूत नहीं है, वो है नारायण राव पेशवा, जिसने मरते समय काका को पुकारा और बदले में मौन पाया। वो आत्मा नहीं रोती, वो विश्वासघात रोता है, क्योंकि जिन दीवारों ने राज देखा, षड्यंत्र देखा और रक्त देखा, उन्होंने ही उस पुकार को अपने भीतर कैद कर लिया। कुछ मौतें चिता पर समाप्त हो जाती हैं, पर कुछ इतिहास बन जाती हैं, और इतिहास जब बोलता है तो वो रातों में रोकर ही बोलता है। तू बोला और मैं चला। तू बोला और मैं चला। प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन दबाना ना भूले। जय महाराष्ट्र।